पहाड़ी गांव पथलगड़ा की सुबह अब भी वैसी ही थी। नदी किनारे फैला कोहरा जैसे किसी माँ की गोद का सफ़ेद आंचल, महुआ के फूलों की मीठी महक जो हर सांस में उतरकर दिल को भिगो देती थी। और दूर किसी पहाड़ी ढलान पर उदासी से भरी बांसुरी बजाता कोई चरवाहा जैसे धरती के हर दुख को सुरों में बदल देता था। इसी मिट्टी में खेलते बढ़ते हुए बड़ी हुई थी जोहरन। बाबा की आंखों की रोशनी और माँ के दिल की धड़कन। बाबा उसे प्यार से जौहर बुलाया करते थे। उसकी हंसी में पहाड़ों की ताजगी थी और उसकी आंखों में नदी की शांति। हर शाम जब जौहर बाबा के साथ खेतों में जाती तो मिट्टी उसके पाँव को ऐसे छूती जैसे माँ अपनी बेटी को आशीर्वाद दे रही हो। जौहर मिट्टी के बर्तन बनाती, माँ की मदद करती और बाबा के संग हल जोतते हुए आसमान को देखती और कहती, देखो बाबा, सूरज भी आपकी तरह काम खत्म कर घर जा रहा है। और बाबा मुस्कुरा देते। गांव की हवा में मिट्टी की गंध के साथ जौहर का दिल भी बसता था। उसे मिट्टी से अजीब सा अपनापन था, जैसे उसमें उसकी आत्मा बसी हो। वो अक्सर कहा करती, बाबा, ये मिट्टी बोलती है, इसमें जीवन है। एक दिन बाबा घर लौटे तो उनके चेहरे पर थकान थी। जौहर ने पूछा, बाबा आज इतने चुप क्यों हैं? बाबा ने धीमे से कहा, बिटिया, तेरे लिए शहर से रिश्ता आया है, लड़का पढ़ा लिखा है। जौहर के चेहरे पर मुस्कान जमी की जमी रह गई, आंखों की चमक बुझ सी गई। वो धीरे से बोली, बाबा, मुझे उतनी दूर मत ब्याना जहाँ मुझसे मिलने के लिए आपको अपना सुख बेचना पड़े। बाबा कुछ नहीं कह पाए। जौहर ने उनका कांपता हुआ हाथ थामा और कहा, मुझे उस घर में मत भेजना जहाँ आंगन ना हो, जहाँ सुबह मुर्गे की बांग से नहीं अलार्म की चीख से होती हो, जहाँ दीवारें हो मगर उनमें प्यार की गूंज ना हो। बाबा, मैं वहाँ नहीं जी पाऊंगी। बाबा की आंखें भर आई, मगर समाज की रीतों के आगे पिता का दिल भी विवश हो जाता है। शादी तय हो गई शहर में। विदाई का दिन आया तो गांव की हवा तक बोझिल थी। ढोल मादल बज रहे थे, पर वे सुर जौहर को शोक गीत लग रहे थे। महुआ के पेड़ के नीचे उसने बाबा के पांव छुए। बाबा की आंखों से आंसू झर रहे थे। उनकी आवाज़ भर्राई, खुश रहना बिटिया। जौहर ने आंचल में थोड़ी मिट्टी बांधी और बोली, ये मिट्टी नहीं है बाबा, ये मेरी सांस है। जब अकेलापन लगेगा यही मुझे सहलाएगी। कुछ देर में घोड़ी चली, पर जौहर की हंसी, उसका बचपन और उसकी मिट्टी वहीं पीछे छूट गई। महुआ के पेड़ के नीचे उसका एक हिस्सा रोता रह गया। शहर का घर बड़ा था, पर भीतर एक गहरी खामोशी थी। सुबह मशीनों की आवाज़ से होती तो रातें बिजली की उदास रोशनी में डूबी रहती। जौहर का पति व्यस्त रहता, मीटिंग, कॉल्स, काम। दिन, महीने, साल गुजरते गए, पर घर का सन्नाटा और जौहर की चुप्पी बढ़ती गई। वह खिड़की के पास बैठती, हथेलियों में बांधी मिट्टी को सूंघती और महसूस करती, ये मिट्टी नहीं, ये मेरा गांव है, मेरा बचपन है। वो अक्सर सोचती, यहाँ लोग चलते नहीं हैं, भागते हैं, जैसे किसी अदृश्य डर से पीछा छुड़ा रहे हो। वहाँ मेरे गांव में तो लोग रुक कर एक दूसरे का हाल पूछते थे। उसकी आंखें भर आती। कभी कभी वह खुद से कहती, काश बाबा ने मुझे इतनी दूर न ब्याया होता। एक रात तेज बारिश हुई, खिड़की पर बूंदें गिर रही थी, जैसे कोई पुरानी याद दस्तक दे रही हो। जौहर ने पोटली खोली और मिट्टी को सीने से लगा लिया। उसकी आंखों से आंसू बहे, पर मिट्टी में एक अजीब गर्माहट थी, जैसे गांव उसे अपनी गोद में बुला रहा हो। वो फूट पड़ी, बाबा, मैं यहाँ रोज मरती हूँ, ये शहर मुझे निगल रहा है। मैं अब लौटना चाहती हूँ अपनी मिट्टी में, अपने लोगों के पास। उस रात उसने फैसला कर लिया। सुबह बिना किसी को बताए वह निकल पड़ी। ट्रेन की खिड़की से बाहर झांकती रही। हर खेत, हर पेड़, हर स्टेशन पर उसे अपना गांव दिखता। हवा उसके चेहरे को छूती, जैसे मिट्टी कह रही हो, चल बिटिया, देर बहुत कर दी तूने। तीसरे दिन दोपहर में वह गांव पहुंची। नदी किनारे बाबा खेत पे हल चला रहे थे। उनकी पीठ झुकी थी, पर आंखों में स्नेह की ज्वाला थी। जौहर ने धीमे से पुकारा, बाबा। बाबा ने सिर उठाया और कुछ पल देखा, फिर हल उनके हाथ से छूटा और वे दौड़ पड़े। मिट्टी उछलती रही, पर उन्हें परवाह न थी। जब उन्होंने जौहर को गले लगाया तो जैसे धरती ने अपनी खोई हुई सांस पाली। तू लौट आई बिटिया, उनकी आवाज़ कांप रही थी। तूने मुझे फिर से जीना सिखा दिया। जौहर ने आंसू पोंछे, मुस्कुराई और बोली, अब कहीं नहीं जाऊंगी बाबा। यहाँ बकरी और शेर एक घाट पानी पीते हैं, मैं अब अपनी मिट्टी में ही सांस लूंगी।
उस दिन से जौहरन फिर से मिट्टी में घुल गई, खेतों में बाबा का साथ देने लगी, गांव की बच्चियों को पढ़ाना शुरू कर दिया और शाम को महुआ के पेड़ के नीचे मिट्टी के बर्तन बनाने लगी। हर बर्तन जैसे उसके दिल का एक टुकड़ा था। जब सूरज पहाड़ों के पीछे डूबता तो वो मुस्कुरा कर कहती, देखो बाबा, अब सूरज डूबता नहीं, बस आराम करता है। बाबा हंसते और आसमान में एक तारा झिलमिलाता, जैसे धरती में अपनी खोई हुई बेटी को फिर से पा लिया हो। अब जौहर सिर्फ मिट्टी की बेटी नहीं रही, वह मिट्टी की आत्मा बन चुकी थी।